बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है आबिद रज़ाक और आप देख रहे हैं चूनिया बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज जो बाइक ये देख रहे हैं आप 2020 मॉडल होंडा CG125 जिसको हमने मुकम्मल तैयार किया है। 2020 मॉडल की वजह से इसके जो दोनों रिम हैं, फ्रंट रिम, रियर रिम और दोनों मगराड और जो स्टीयरिंग है वो इसकी कंडीशन बिल्कुल ओके थी इसकी। और जो इसका सलेंसर और बाकी का जो फ्रेम ब्लैक पेंट जितना भी था सारा जो ख़राब हो चुका था, जिसको हमने नया किया है। इंजन जो हमने इसका मुकम्मल जो रिस्टोर किया है, दोबारा मुकम्मल जो इंजन इसका हमने दोबारा रिस्टोर किया है। तो आए आपको मुकम्मल डिटेल के साथ मैं बताता हूँ क्या क्या चीज़ हमने इसमें नई डाली है और क्या हमने जो पुरानी वही तैयार करवाई है। तो स्टिकरिंग का भी काम इसका हमने खुद ही करवाया है, उसकी भी आपको मुकम्मल दिखाते हैं भी क्या क्या चीज़ हमने इसकी स्टिकरिंग करवाई है। जी तो दोस्तों सबसे पहले फ्रंट से शुरू करते हैं। जो इसकी फ्रंट हब है वो हमने बफिंग करवाई है और जिसका फ्रंट रिम है वो पुराना ही है पहले वाला ही, और जो इसकी तारें हैं वो हमने नई इंस्टॉल की हैं। उसके बाद आते हैं इसका जो फ्रंट शाह है वो हमने टेपिंग करवाए हैं। उसके बाद इसकी जो फ्रंट मोगराड है वो हमने जर्मन इसी का ही है, और जो इसका फ्रंट मोनोग्राम है ये हमने नए मॉडल का इंस्टॉल किया है क्योंकि इसकी स्टिकरिंग का जो कलर है वो रेड था, तो हमने मोनोग्राम का भी कलर सेम ही लगाया है। उसके बाद बात करते हैं इसकी फ्रंट हेडलाइट जो है वो इसकी जर्मन ही है पहले वाली। जो इसका मीटर है वो इसका जर्मन ही है। चारों इंडिकेटर जो इसके जर्मन है लेकिन हमने टेपिंग करवाई है इसके ऊपर सिर्फ। उसके बाद बारी आती है जो इसका फ्रेम का पेंट है और जो कान है इसके वो हमने भट्टी पेंट करवाए हैं। जो इसके फ्यूल केस है इसकी हमने छत से सिर्फ टचिंग करवाई है क्योंकि इसमें डेंट था, एक इधर डेंट था और एक बड़े दो इधर डेंट थे। जो हमने डेंट निकाल के सिर्फ जो छत पर टचिंग करवाई है। तो जो इसके टापों के स्टिकर थे वो फट चुके थे, कलर जो इसका जो ख़राब हो चुका था, जो हमने स्टिकर नए इंस्टॉल करवाए हैं। और उसके बाद हमने जो इसके ब्लैक कलर की लेमिनेशन लगा दी है। दोस्तों उसके बाद जो इसकी RPM केबल और क्लच केबल है ये हमने नई इंस्टॉल की है। टैबलेट कवर जो हमने दोबारा इसको पेंट करवाया है, और जो सेफ गार्ड है इसका वो हमने नया इंस्टॉल किया है। हारन जो हमने इसमें वलैती इंस्टॉल करवाए हैं। उसके बाद बारी आती है क्लच केस जो हमने पेंट करवाया है। किक और क्लच वर्म जो वो हमने KDM करवाए हैं। उसके बाद इसका जो चिमटा है और सेंसर पतरी है और फुटबार जो हमने फुटबार नया इंस्टॉल किया है, चिमटा और पतरी, और बाकी जितना भी ब्लैक पेंट है वो हमने दोबारा भट्टी पेंट करवाया है। फोटरस हमने दोनों नए लगाए हैं। सेंसर की जो पतरी है इसके ऊपर हमने स्टिकरिंग करवाई है, और जो इसके रियर शाह है इसको भी हमने स्टिकरिंग करवाई है। और जो इसकी सीट है, सीट इसकी जो हमने कोशिश करवाई है, और जो सीट के ऊपर गोला होता है उसके ऊपर हमने टेपिंग करवाई है। उसके बाद बारी आ जाती है इसकी रियर हब हमने बफिंग करवाई है, रियर प्लेट भी बफिंग करवाई है, और क्लच किल्ली, ब्रेक किल्ली और एक्सल जो चिड़ियाँ हैं इसकी वो हमने KDM करवाई हैं। उसके बाद इसका जो सलेंसर है, सलेंसर हमने दोबारा इसका पेंट करवाया है। उसके बाद आती है इसकी बैकलाइट जो हमने इसमें नई इंस्टॉल की है। जो इसकी दोनों नंबर प्लेट हैं वो भी हमने नई इंस्टॉल की हैं। जी तो दोस्तों दूसरी तरफ की बात करें तो बैकलाइट जो ब्रैकेट है वो हमने पेंट करवाई है। सीट के जो स्टील का गोला था वो हमने टेपिंग करवाया है। रियर शाह हमने टेपिंग करवाया है। जो इसका चैन कवर है उसको हमने खुद ही टेपिंग करवा के इस तरह का डिज़ाइन करवाया है। उसके बाद आते हैं फुट रेस्ट जो इसके हमने वो नए इंस्टॉल किए हैं। फुटबार जो वो भी हमने नया इंस्टॉल किया। फुटबार रबड़ है जो वो भी हमने नया इंस्टॉल किया। और जो इसका साइड स्टैंड मेन स्टैंड है वो इसका जर्मन ही है। मैग्नेट केस है जो वो हमने सिल्वर भट्टी पेंट करवाया है। जो इसके साइड स्टिकर लगा ये सिल्वर स्टिकर हैं, सिल्वर कलर के जो हमने स्टिकर लगवाए हैं। हेड सिलेंडर का जो सफाई है वो हमने खुद ही करवाया है। बफिंग हमने इंजन के किसी पार्ट्स को भी नहीं करवाया। मेन टापों का जो कलर है वो भी हमने खुद ही साफ़ किया है। उसके बाद आते हैं टैबलेट कवर जो इसका वो हमने कलर करवाया है। सेफ गार्ड जो हमने वो नया लगाया है इसमें अंदर। हारन जो हमने वलैती इंस्टॉल किए हैं। उसके बाद फ्रंट का मैं आपको पहले डिटेल दे चुका हूँ। फ्रंट हब जो हमने बफिंग करवाई है। केबलें जो हमने इसमें मीटर केबल, ब्रेक केबल और चारों केबलें हमने नई इंस्टॉल की हैं। फ्रंट मोनोग्राम भी हमने इसके टचिंग के हिसाब से ही लगवाया है। तो इंजन का जो मुकम्मल काम है वो हमने दोबारा रिस्टोर इंजन को किया है। जी तो दोस्तों सबसे पहले आपको अब इस बाइक का जो साउंड है वो चेक करवाते हैं किसने साउंड किस तरह का निकाला है। तो सबसे पहले हम बाइक को स्टार्ट कर लेते हैं। अच्छा ये इसका साउंड चेक करवाते हैं आपको। टैपर जो है वो हल्के हल्के हमने जो इसके लूज़ रखे हैं। जो कम से कम 300-400 किलोमीटर जब बाइक चलेगी तो उसके बाद इस टैपर टाइट करेंगे जो इसके। तो टैपर की हल्की हल्की जो टिक टिक की टैपर की आवाज़ है वो आ रही है अभी। तो अदरवाइज़ वैसे जो बाइक का साउंड माशाल्लाह वो बहुत ही प्यारा है। तो
साउंड की क्वालिटी माशाल्लाह बड़ी ही ज़बरदस्त है। तो अभी आपको इसकी मुकम्मल जो डिटेल दे देते हैं इस बाइक के ऊपर कितनी कास्ट आई है। जी तो दोस्तों, बाइक का जो साउंड है वो हमने चेक करवा दिया है आपको। अभी बारी आती है इसके मुकम्मल जो कास्ट है। इस बाइक पर 40,000 रुपये इस बाइक पर टोटल जो खर्चा है वो आया है। उसमें पेंट का जो काम हमने करवाया है, बफिंग का काम, केडीएम और सेंसर पेंट, फ्यूल केस को जो लेमिनेशन करवाया है, मुकम्मल बाइक को जो स्टिकरिंग करवाई है और मुकम्मल टोटल जो इंजन का काम किया है इस बाइक विद हमारी जो मजदूरी होती है विद सीड पोशिश, तो टोटल इस बाइक पर 40,000 रुपये खर्चा जो वो आया है। तो अगर हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगी, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट अच्छी वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।